아니라 똥별 문제 싶어요. بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين. First of all, I would like to welcome and thank Sheikh Nian, my friend, coming all the way from Abu Dhabi to attend this function and giving that very knowledgeable and wide-ranging speech. So I want to first of all thank you. And secondly, I want to say on behalf of my people, people of Pakistan, the way UAE has stood with Pakistan at a time when we needed friends, and UAE proved that they are a friend in need. They helped us at a time when we probably one of our most challenging economic crises. And thanks to the way UAE helped us, and of course Saudi Arabia and China, the three countries that helped Pakistan, we have now managed to stabilize our economy. So I want to tell you, Sheikh Nian, that my country will never forget the way you stood with us in our times of need. Javed Anwar sahab, aapko main mubarak deta hoon. America se aap yahan hain aur aapki taqreer ki abhi main baat karunga jab main students se mukhatib hoonga. میں بورڈ آف گورننس کو، فیکلٹی ممبرز کو خاص طور پہ، کیونکہ سب نے کہا تھا جب میں یہ خوبصورت جگہ پہ آیا اور میں نے سوچا کہ یہاں ایک ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ بننی چاہیے، اور پھر جب میں نے اس کی خوبصورتی دیکھی تو میں نے سوچا کہ یونیورسٹی بننی چاہیے، تو سب نے مجھے کہا کہ یونیورسٹی نہیں بن سکتی، اور انہوں نے وجہ یہ دی کہ فیکلٹی نہیں آئے گی، پی ایچ ڈیز آپ کو نہیں ملیں گے، کیسے آپ یونیورسٹی بنائیں گے. تو میں آج خاص طور پہ اپنی فیکلٹی کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. تقریباً 40 پی ایچ ڈی ہے، 35 پی ایچ ڈیز، اور بڑی اچھی اسٹوڈنٹ ٹو پی ایچ ڈی ریشو ہے. تو میں پھر سے شکریہ اس لیے آپ کا ادا کرتا ہوں، اور آپ کو خراج تحسین اس لیے میں دیتا ہوں کہ آرام سے اور بھی شہروں کے اندر آسانیاں ہوتی ہیں، زیادہ آسان ہوتا ہے کام کرنا، پڑھانا. تو یہاں آ کے اس علاقے میں نمبر جوائن کرنا، یہ خاص بات ہے، یہ ایک مائنڈ سیٹ شو کرتا ہے، ایک سوچ نظر آتی ہے، جس سوچ کو میں نے ہمیشہ زندگی میں ایڈمائر کیا. تو میں آپ کو پھر سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور اس کے بعد جو آج گریجویٹنگ اسٹوڈنٹس کے ماں باپ ہیں، میں خاص طور پہ آپ کو، میں ورڈ یوز دیکھ رہا ہوں، خراج تحسین پیش کروں یا آپ کی خوشی میں شامل ہوں، کیونکہ یہ بڑا خوشی کا وقت ہے کہ آپ کے بچوں نے ایک کوالٹی کی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی ڈگریز لی ہیں. تو میں ماں باپ کو آج یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں آج آپ کی خوشی میں شامل ہوں، اور اتنا سیریس نہ ہو، خوشی بناؤ، خوشی بنانی چاہیے. بچوں نے اتنا زبردست کام کیا آپ کے، تو بڑے سیریس بیٹھے ہوئے ہیں آپ، یہ خوش ہونے کا دن ہے آج. اور اس کے بعد ایک میں اسپیشل تھینک کرنا چاہتا ہوں آج ٹونی کا، ٹونی اشائے، جو کہ لاس اینجلس سے آئے ہیں. میں اس لیے ان کو تھینک کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے جو ڈیزائن بنایا، یہ
अब ये जगह तो मुझे पसंद आ गई, और एक वो तारिक को पेट्रोल पंप वाला पता नहीं यहाँ आया हुआ या नहीं, यहाँ वो आया हुआ तारिक ये तारिक के पेट्रोल पंप से तहरीक इंसाफ मियांवाली में शुरू हुई थी। क्योंकि मैं यहाँ कैंपेनिंग शुरू, जबकि आज से पता नहीं कितने 20-22 साल पहले, तो यहाँ कोई जगह ही नहीं थी, डेरा तो हमारा था नहीं, क्योंकि मैं तो लाहौर में रहता था। तो जब मैं यहाँ कैंपेन कर रहा, तो एक दिन उसके ये वो रिक्खी में पेट्रोल पंप था, वहाँ मैंने गाड़ी में पेट्रोल डलवाना था। तो ये अब तो खैर माशाल्लाह सफ़ेद बाल हो गए, तब ये बच्चा था, तो ये आया वहाँ और इसने मुझे कहा कि मैं तो तहरीक इंसाफ ज्वाइन करना चाहता हूँ। उन दोनों में हमें बड़ा शौक मिलता था कि कोई तहरीक इंसाफ में ज्वाइन करे। तो हमने इसका पकड़ लिया, इसके हाथ उठ मिलाया, और इसका जो पेट्रोल पंप था वो हमारा सेंटर बन गया। उधर से तहरीक इंसाफ मियांवाली में शुरू हुई, और इसी तारिक ने ये जगह मुझे दिखाई। क्योंकि मैं सोच रहा था यहाँ बड़ी बेरोजगारी थी, मैंने कहा कोई टेक्निकल इंस्टीट्यूट बना दूँ ताकि नौजवानों को रोज़गार मिल जाए। मुंशियात की तरफ जा रहे थे, जुर्म की तरफ, बेरोजगार बेचारे नौजवान थे, वाइब्रेंसी थी, काम करना चाहते थे, लेकिन नौकरियां नहीं थी या स्किल्स नहीं थे। तो शुरू तो हुआ ये, तो मैं इसके पास यहाँ पेट्रोल पंप पे हम शाम को गर्मियों में बैठे हुए शाम को यहाँ बैठते थे। तो उधर इसने मुझे कहा कि ये जगह दिखाने को मुझे ले आया। तो तब मैंने ये जब जगह देखी तो मैंने कहा ये टेक्निकल इंस्टीट्यूट बहुत छोटी है इस जगह के लिए, यहाँ एक बड़ी ग्रैंड यूनिवर्सिटी बननी चाहिए। तो उधर से ये आइडिया शुरू हुआ, और वो आज से पता नहीं कितने साल पहले की बात थी। तो लेकिन इसका क्या डिज़ाइन बनना था, ये तो बिल्डिंग बन गई, लेकिन मुझे ये समझ नहीं थी कि इसका डिज़ाइन क्या होना चाहिए। तो टोनी ने जो इसका मास्टर प्लान बनाया है, पहली दफ़ा मुझे अब पिक्चर नज़र आई है कि ये इंशाल्लाह ये कैसे पाकिस्तान की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बनेगी, ये सारी जगह एक नॉलेज सिटी कैसे बनेगी। तो मैं टोनी आपका ख़ास शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने जब वो मास्टर प्लान देखा तो मुझे बड़ी देर तक वो एक्साइटमेंट रही है, बड़ी अच्छी फीलिंग रही कि पहली दफ़ा एक पिक्चर नज़र आ रही है कि ये क्या बनेगा। मैं सबके लिए, नौजवानों आपके लिए, स्टूडेंट्स आपके लिए एक चीज़ कहना चाहता हूँ, याद रखना अल्लाह ने जब हमें अशरफुल मखलूकात बनाया है, और जब फरिश्तों को कहा था कि इंसान के सामने झुको, तो जब शैतान ने कहा कि मैं आपका बनाऊँ मैं नहीं झुकता, तो अल्लाह ने उसको एक चीज़ कही थी, अल्लाह ने कहा था मैंने इनको वो ताकत दी है जो तुम्हें भी नहीं पता। सो हम सब में अल्लाह ने बहुत ताकत दी है, हम सारी ज़िंदगी गुजार देते हैं, हमें पता ही नहीं चलता कि अल्लाह ने हमें अपनी सबसे अजीम मखलूक बनाया है, हमें क्या क्या सिफतें दी हैं, क्योंकि हम उसको, हमें पता ही नहीं चलता, हम कोशिश ही नहीं करते निकालने के लिए वो ताकत। तो जो ताकत अल्लाह ने दी है, मैं आपको आज एक बात बता रहा हूँ कि जो चीज़ आप तसव्वुर कर सकते हैं, जो पिक्चर कर सकते हैं, वो हो सकता है। ये है ताकत आप में, जो आप ख्वाब देख सकते हैं, जो आपके जहन में ख्वाब आती है ना, तो याद रखना कि वो अल्लाह आपको कह रहा है कि तुम ये कर सकते हो। इंसान, जो भी जावेद अनवर ने बात की, इंसान हार मान जाता है, इंसान दिल छोड़ जाता है, लेकिन अल्लाह ने आपको वो क्वालिटीज दी हुई हैं कि आप कुछ भी कर सकते हैं। तो मुझे जो खुशी हुई टोनी ने जब ये पूरा इसका मास्टर प्लान दिखाया, तो मुझे अब नज़र आ रहा है कि इंशाल्लाह ये पाकिस्तान का ये जो सबसे, पाकिस्तान ने ये इंटरनेशनल लेवल की जो यूनिवर्सिटी बनने जा रही है, ये नॉलेज सिटी, अब मुझे उसकी पिक्चर नज़र आई है। तो मैं टोनी उस वो जो आपने मास्टर प्लान बनाया है, उसका मैं आपको ख़ास तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ आपका। अच्छा, अब मैं अपने पाकिस्तान का फ्यूचर, आपने आज ग्रेजुएट किया, तो आपके लिए मैं एक 10 मिनट बस आपको, जो आपका किबला ठीक करना चाहता हूँ। किबला ठीक करना, ये बड़ा, जब हम नमाज पढ़ते हैं तो अल्लाह, हम एक किबला अपना पहले
سیدھا کرتے ہیں. یہ بڑا امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے, اس کو سمجھنے کی آپ کی کوشش کرنی ہے. قبلے کا مطلب آپ کی زندگی کا روڈ میپ. قرآن میں اللہ کہتا ہے کہ میں نے تمہیں کسی مقصد کے لیے پیدا کیا. ہر انسان کو اپنا مقصد ڈھونڈنا ہوتا ہے. جو وہ مقصد ہوتا ہے وہ یاد رکھیں ہر انسان کی, وہ دل میں ہوتا ہے, دماغ میں نہیں ہوتا. دماغ جو آپ کا دل کا جو مقصد ہوتا ہے, جو دل آپ کا کہہ رہا ہوتا ہے, دماغ اس طرف لے کے جاتا ہے. دماغ جو ہوتا ہے وہ اور چیز سوچتا ہے, دل اور طرف جاتا ہے. دل آپ کا کام ہے کہ جو میرا دل کہہ رہا ہے دماغ کو اس طرف لگاؤ وہ کرنے کے لیے. میں نے اپنی ساری زندگی صرف اپنے دل پہ گیا ہوں. 9 سال کی عمر میں فیصلہ کیا کرکٹ کھیلنا ہے. اس کے بعد میں نے کبھی نہیں سوچا کہ میں نہیں کھیلوں گا یا میں فیل ہوں گا, کبھی نہیں میں نے سوچا. وہ میرا قبلہ بن گیا. پھر اس کے بعد ہاسپٹل قبلہ بن گیا کہ میں نے اب یہ کرنا ہے. پھر پولیٹکس قبلہ بن گیا کہ پولیٹکس کیوں, کہ پاکستان کو وہ ملک بنانا ہے جو قائد اعظم نے جو ملک بنانے کے لیے جدوجہد 40 سال کی تھی, اور جو علامہ اقبال نے ایک بڑا خواب دیکھا تھا, تو اس کے اوپر واپس لے کے آنا ہے اسلامی فلائی ریاست, جو کہ دنیا کی پہلی ریاست بنی تھی. فلائی ریاست یہ یاد رکھنا, دنیا کی پہلی فلائی ریاست جو آج آپ کو اسکینڈینیویا میں نظر آتی ہیں, یورپ میں نظر آتی ہے, اس دنیا کی پہلی فلائی ریاست مدینہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائی تھی. اور وہ اس پہ ہمارا جو ویژن تھی اس ملک کی, نہیں تو دیکھیں وہاں اب 200 ملین 20 کروڑ مسلمان آج ہندوستان میں ہیں. وہ ان انسانوں نے بھی ووٹ دی تھی پاکستان کو, کیونکہ وہ ایک تصور تھا کہ ایک ایسا ماڈل بنائیں گے کہ دنیا کو بتائیں گے کہ اصل میں اسلام ہے کیا. کیونکہ وہ جو فلائی ریاست بنی تھی, جو فلائی ریاست مدینہ کی بنی تھی, وہ ایک دنیا کا ایک سب سے کامیاب ماڈل تھا. اس ماڈل کے اوپر ایک وہ بنیاد رکھی گئی تھی جدھر دنیا کا ایک سب سے عظیم سولیزیشن بنا تھا. اس کے اصول مدینہ کی ریاست پہ رکھے گئے تھے. وہ سارے ماڈرن پرنسپلز تھے. لوگ ریئلائز نہیں کرتے. میں کئی دفعہ کہتے جی 1400 سال کی بات نہ کریں. وہ جو 1400 سال پہلے پرنسپلز رکھے گئے تھے وہ ماڈرن پرنسپلز تھے. اور وہ یاد رکھنا کہ جو بھی ملک ان پرنسپلز کو اپناتا ہے وہ اوپر چلا جاتا ہے. جو بھی اگر چائنا نے اس کا ایک پرنسپل کہ لوگوں کو غربت سے نکالنا ہے, 30 سال پہلے چائنا کیا تھا, تصور بھی نہیں کر سکتا تھا چائنا جدھر آج پہنچا ہے. لیکن 30 سال پہلے چائنیز لیڈرشپ نے فیصلہ کیا کہ ہم نے لوگوں کو غربت سے نکالنا ہے, اور انہوں نے غربت سے نکالتے نکالتے چائنا کو آج دنیا کی سب سے فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی بنا دیا. 30 سال پہلے ان کا پر کیپٹا کیا تھا, ہمارے جتنا تھا, جتنا آج ہمارا ہے اس سے تھوڑا سا زیادہ ہوگا. آج چائنا کا پر کیپٹل $10,000 اور ان کا جی ڈی پی 10 ٹریلین ہے. 30 سال پہلے ان کا $300 بلین تھا جو آج ہمارا ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو آج اسکینڈینیوین ممالک کے اندر اگر خوشحالی ہے, اس لیے کہ انہوں نے وہ سارے پرنسپلز اپنائے کیے ہوئے ہیں. ایک فلائی ریاست ہے, عدل اور انصاف کا نظام ہے, انسانیت ہے, اور اس پہ اس کی وجہ سے میں پولیٹکس میں آیا. تو میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب میں آیا وہ بنانے کے لیے تو ساروں نے, کسی نے نہیں سمجھا کامیاب ہوں گا. لیکن میں نے پکچر تب بھی کیا ہوا تھا. پھر یہ نمل کا, پھر جو میرا فائنل جو زندگی کا گول ہے وہ یہ کہ یہ وہ انشاءاللہ مدینہ کی ریاست کے اصولوں کے اوپر یہ ایک عظیم قوم کھڑی ہوگی جو دنیا میں ایک مثال بنے گی. ہم ایک مثال بنے گے انشاءاللہ. اچھا, اب آپ کے لیے سب سے پہلے آپ نے اپنا قبلہ صحیح کرنا ہے. دو سوال کبھی سائنس ان دو سوالوں کا جواب نہیں دے سکتی کہ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے اور آپ جب مریں گے تو آپ کو کیا ہوگا. اس کا کوئی سائنس نہیں جواب دے سکتی. اس کا جواب ہے ہی صرف دین کے.
कि जितने भी मजहब हैं, जितने भी, उनमें इसका जवाब है। और उसका जवाब ये है कि जब आप कहते हैं, अल्लाह से मांगते हैं नमाज में कि अल्लाह मुझे उनके रास्ते पर लगा जिनको तुझे नेमतें बख्शी, वो रास्ता है आपका किबला। और नेमते किसको अल्लाह ने सबसे ज्यादा नेमते किसे बख्शी, अल्लाह का हबीब कौन था? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसलिए उनकी जिंदगी आपको स्टडी करनी बड़ी जरूरी है, क्योंकि उनसे कामयाब इंसान आज तक दुनिया में नहीं आया। जो उन्होंने अचीव किया दुनिया की तारीख में किसी ने अचीव नहीं किया। मैं जब भी मिलता हूं बड़ी अपने नौजवानों से, किसी ने बिल गेट्स की किताब पकड़ी होती है, किसी ने वो स्टीव जॉब्स की किताब पकड़ी होती है, ठीक है, वो कामयाब मॉडल भी कामयाबी की। कोई डोनाल्ड ट्रंप की किताब पकड़ता है कि कैसे पैसे बनाने हैं, तो कामयाब पैसे बनाने का मॉडल है। लेकिन जो अल्लाह कुरान में आपको कहता है कि नबी की जिंदगी से सीखो, वो आपकी बेहतरी के लिए है। अल्लाह तो खुद कफील है, अल्लाह को तो कोई कुछ नहीं आप फायदा पहुंचा सकते या नुकसान। तो जब वो कुरान में आके कहता है हमारी बेहतरी के, कहता है कि उनकी जिंदगी से सीखो, क्योंकि उनसे दुनिया की तारीख में आज तक कोई कामयाब इंसान नहीं आया, ना ही आ सकता है। और इसलिए तो जब आप अपना किबला सही करते हैं उनकी जिंदगी से, तो उसके बाद हर इंसान को अल्लाह ने कुछ सिफ्ती हुई है जो आपके दिल में है। अपना जो दिल है उसको फॉलो करो, क्योंकि जो जुनून है वो दिल से आता है। एक मिनट, जो जुनून है वो दिल से आता है। थोड़ी देर बाहर चले जाना अगर आप तुम बोले, समझ गए? तो जो जुनून है वो आपके दिल से आता है। उस आदमी को नहीं पता चलेगा मैं क्या बातें कर रहा हूं। जो आपका जुनून है वो आपको प्रोपेल करता है आगे। हमेशा याद रखना, अगर टैलेंट और जुनून का मुकाबला हुआ, टैलेंट हमेशा आगे निकल जाता है, जुनून हमेशा आगे, जुनून हमेशा टैलेंट को हराता है। सो जो आपका दिल है, जुनून आपके दिल में से निकलता है। तो लिहाजा जब आपने फैसला कर लिया मैंने करना क्या है, फिर प्लीज एक चीज याद रखें, अपनी किश्तियां जला दें, फिर कोई वापस जाने का रास्ता नहीं है। क्योंकि वो जो जावेद अनवर ने अभी बात की, कैसे ये गए, आज ये अरबों अरबों पति है वहां, इनकी ऑयल है, इन्होंने नई नई टेक्नोलॉजीज आजाद की हैं। ये शुरू में नहीं थी, इनके बड़े मुश्किल वक्त से गुजरे, लेकिन कामयाब कैसे हुए? उन्होंने कहा मैंने कभी हार नहीं मानी। जब तक आप हार नहीं मानते, अल्लाह ने फिर से, मैं आपको कहता हूं, आप पे इतनी सलाहियत दी है कि हर कर सकते। जो मुश्किल वक्त आता है वो याद रखें, मुश्किल वक्त आपको सिखाने के लिए आता है। मुश्किल वक्त इंसान सीखता है, मुश्किल वक्त में सोल सर्चिंग करता है, अंदर देखता है कि मैंने क्या गलती की, क्यों मुझे ये मुश्किल वक्त आया, क्यों मैं फेल हुआ हूं, क्यों मैं मैच हारा हूं, क्यों मैं वो जो करने जा रहा था मेरी बिजनेस नहीं चली। हर मुश्किल वक्त आपको सिखाता है, और अगर आप उस मुश्किल वक्त से सही सबक सीख लें, और आप, क्योंकि आपको तालीम मिली है, हायर एजुकेशन मिला है, आप में तालीम आप में ज्यादा आपको मौका देती है, आपको एबिलिटी देती है कि आप अपनी गलतियों को एनालाइज सही कर सके। तो आपको एनालिसिस करने के लिए ये जो आपकी एजुकेशन है, ये आपको बाकी लोगों से एडवांटेज है, कि जब आपके ऊपर मुश्किल वक्त आएगा तो आप सोचेंगे मैंने क्या गलती की। जैसे ही आप अपनी गलती को दुरुस्त करते हैं, आप पहले से ज्यादा ताकतवर होकर खड़े हो जाते हैं। और ये है प्रोग्रेशन जिंदगी का, ऊंच नीच जिंदगी का हिस्सा है। जो इंसान बुरे वक्त से डर जाता है, घबरा जाता है, डिमोरलाइज हो जाता है, वो कभी ऊपर नहीं जा सकता। और ये जो इन्होंने जावेद अनवर ने दूसरी बात की, जब आपके ऊपर बुरा वक्त आता है तो कई दफा कोशिश इंसान सोचता है कि मैं कोई शॉर्टकट ले लूं, डिमोरलाइज हो कि अच्छा मैं अपनी मिशन से वो तो नहीं कर सकता, चलो मैं इसे कुछ कम कर लूं। असल में आपको हार कभी नहीं हराती, हार से जो डिमोरलाइजेशन है वो आपको हराती है। और ये जो इन्होंने बात की कि कई दफा जब बुरा वक्त आता है, मैंने कई बड़े बड़े, अब मेरी जिंदगी में बड़े लोगों ने अच्छे काम किए, बिजनेसेस बड़ी बना दी,
लेकिन जब बुरा वक्त आया तो उन्होंने शॉर्टकट लेने की कोशिश की, उन्होंने ईमानदारी से काम नहीं किया और उसने उनको ख़त्म कर दिया। सो बुरा वक्त से कभी डरना ना, एक्सपेक्ट करना कि जितना आप ऊपर जाएंगे उतने आपके नीचे भी गिरेंगे, बुरे वक्त आएंगे, लेकिन इसे कभी डरना ना। कामयाबी का राज यह है कि बुरे वक्त को आप कैसे डील करते हैं, कैसे संभालते हैं, कैसे सीखते हैं उससे। और जब तक आप जिंदगी में जब तक आप स्ट्रगल करते रहेंगे और आप आपके गोल्स एक गोल पे पहुंचे फिर अगले गोल पे चले जाओ, फिर उससे अगले गोल पे चले जाओ, जिस वक्त आप रुक गए, आपकी ख्वाब खत्म हो गई, एम्बिशन रुक गई, इसका मतलब कि आप नीचे आने शुरू हो जाएंगे। तो जो अल्लाह ने हमें बनाया है उसने हमारे में सब में ताकत दी है कि जब तक हम अपने आप को चैलेंज करते रहते हैं हम ताकतवर होते जाते हैं, हम बड़े काम करते जाते हैं। एक मैंने किसी को एक दफ़ा कहा कि इंसान तो सिर्फ पैदा हुआ जदोजहद के लिए, सुकून तो सिर्फ कब्र में आता है। तो बड़े लोगों ने मजाक उड़ाया, उनको ये नहीं पता कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इल्म के पीछे जाओ जब से पैदा हुए हो और जब तक कब्र में नहीं जाते। अब इसका क्या मतलब है कि जब तक कब्र में नहीं जाते इल्म हासिल करो, मतलब जद्दोजहद करते रहो। अगर आपने जद्दोजहद छोड़ दी इसका मतलब आप इल्म तो नहीं सीख रहे, जद्दोजहद में इंसान सीखता है। इसलिए ये तो दुनिया के सबसे बड़े लीडर ने कहा हुआ है कि जब तक आप कब्र पर नहीं जाते जद्दोजहद करते रहो, सीखते रहो। और अल्लाह ने फिर आप पे कैपेसिटी दी है, जिस तरह इकबाल ने कहा सितारों के आगे जहान और भी हैं, अभी इसके इम्तिहान और भी हैं। एक सितारे पे पहुंचो उसके बाद आगे चलो। मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ, मेरे से ज़्यादा टैलेंटेड खिलाड़ी थे, बड़े मेरे से बेहतर खिलाड़ी थे, लेकिन फ़र्क ये था कि मैं पाकिस्तान का बेस्ट ऑलराउंडर बनूंगा, ये मेरा एम था। जब मैं वहाँ पहुँचा फिर मैंने कहा दुनिया का बेस्ट बनूंगा, फिर वो बना, फिर जब कैप्टन बना पाकिस्तान को बेस्ट टीम बनाऊंगा। हमेशा आप ऊपर जाते रहते हैं, तो जितना आप अपने आप को चैलेंज करेंगे, ये मेरी आपके लिए ये याद रखना मेरी बात, आप में से वो आगे दुनिया में जाएगा जो अपने आप को चैलेंज करेगा, जिसके ख्वाब बड़े होंगे, जिसका ख्वाब, जब मैंने कहा ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम कहते हैं अल्लाह उनके रास्ते में रहेगा जिनको नेमतें बख्शी, उनका जिंदगी आसान नहीं थी। किसी ये जो आसान जिंदगी ढूंढते हैं, मैं फिर से कहता हूं कि आसान जिंदगी आपकी तबाही है, एक किस्म की मौत है, आपका पोटेंशियल खत्म होना है। कॉन्स्टेंट जो आपके लिए जो उनका जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बाकी पैगंबरों के सबके मुश्किल रास्ते थे, किसी का आसान रास्ता नहीं था, लेकिन मुश्किल रास्ता ही आपको ऊपर लेके जाता है। वो जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट की सेइंग है कि आई चोज द पाथ लेस ट्रॉडन अपॉन एंड दैट्स व्हाट मेड डिफरेंस। ट्रॉडन पाथ पे तो सारे जा सकते हैं, जो भी दुनिया में ऊपर जाता है वो रास्ता लेता है जो बाकी नहीं जा सकते। जब एडमंड हिलरी ने माउंट एवरेस्ट के ऊपर गया तो याद रखे सारे उससे पहले या मर गए थे ऊपर पहुंचते या फेल हो गए थे। तो वो भी ना करता कोशिश, क्योंकि लॉजिक ज़ेन तो ये बताता था कि लॉजिक तो ये कहती है कि या मर जाओगे या फेल हो जाओगे। यहां फर्क होता है जो अनट्रॉडन पाथ लेता है, कहता है नहीं मैं कर सकता हूँ, फिर अल्लाह सलाहियत देता है, ताकत देता है। आप जिस तरह चैलेंज करेंगे आप अपने अंदर ताकत ढूंढते रहेंगे। तो मैं आपको सबको आज आपके लिए दुआ करता हूँ कि आप पहले अपने आप को उठाएंगे, अपने घर वालों को उठाएंगे और फिर अपने मुल्क को उठाएंगे। शुक्रिया।